गाइस जैसा कि आपको पता है भाई, ऑस्ट्रेलिया में स्पेशली मेलबर्न में विंटर्स अब आ चुके हैं। तो भाई यहाँ के विंटर्स इतने ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, मतलब इतनी ठंड होती है कि आपके मतलब अगर आपने सही से कपड़े भी डाले हो तो भी आपको ठंड लगती है। तो ये टाइम है भाई हीटर लेने का। तो आज मैं गया हीटर लेने के लिए, जो के मार्ट से मैंने हीटर लिया जो कि सिर्फ $15 का था। एक ये बहुत टाइनी हीटर है, बट इससे काम चल जाता है। लाइक आपका एक जो सिंगल रूम है वो आप बिल्कुल मतलब उसको गर्म कर सकते हो ईज़िली। एंड भाई जो इसको चलाने के बाद जो राहत मिली है, बहुत बढ़िया हीटर है ये।